दोस्तों आज एक बहुत बड़ा हादसा होते होते टल गया। स्पाइस जेट का एयरप्लेन जब मुंबई से वेस्ट बंगाल के दुर्गापुर के लिए जा रहा था, जिसमें कि टोटल 185 पैसेंजर सवार थे। फ्लाइट जब दुर्गापुर एयरपोर्ट पर लैंड करने ही वाली थी, तब अचानक से एक तूफान में फंस गई, जिससे कि प्लेन के कैबिन से अचानक सामान गिरने लगा और उससे 40 पैसेंजर नॉर्मली इंजर्ड हो गए। और लास्ट में प्लेन के पायलट के द्वारा फ्लाइट को सेफ लैंड करवा दिया गया। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और मेरी नेक्स्ट वीडियो के लिए नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। बाय।